हेलो गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 लाख के पीसी के बारे में। आज हम बिल्ड करेंगे 1 लाख का गेमिंग पीसी। गेमिंग तो नहीं कहूँगा, मैं इसको ऑलराउंडर पीसी कहूँगा, क्योंकि इसमें जो जो कंपोनेंट्स यूज़ किए गए हैं वो आपको इवन गेमिंग में तो ठीक है, इस इवन आपको प्रोडक्टिविटी टास्क में भी बहुत ही टॉप नॉच की परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो यार चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं भाई। तो जो अपने सबसे पहले जो प्रोसेसर की बात कर लें, तो जो मैंने यूज़ किया है इसमें वो है AMD Ryzen 3700 का ये प्रोसेसर। 8 कोर 16 थ्रेड के साथ आता है। अप टू 4.4 गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक आराम से चला जाता है। आपको परफॉर्मेंस के मामले में कोई दिक्कत नहीं देने वाली। ऑल्दो मैंने यहाँ 3rd जेन का प्रोसेसर यूज़ किया है भाई। प्राइस बहुत ज़्यादा हाई हुए हैं अभी AMD के प्रोसेसर्स की। अगर रेट डाउन चले जाते हैं है ना, तो और भी कम होते हैं, तो आप आराम से कंसीडर कर सकते हो 5th जेन का प्रोसेसर है Ryzen 7 का। अभी फ़िलहाल इसकी प्राइस चल रही है 32-33 के आसपास की, जो कि उतना नहीं है वैल्यू फॉर मनी, थोड़ा ज़्यादा ही है, हाई है। तो यार इसको इसलिए मैंने 3rd जेन का भी प्रोसेसर यूज़ किया है। 5th जेन का और भी ज़्यादा महंगा है। इसके बाद मदरबोर्ड की बात कर लें, तो मदरबोर्ड अपन ने इसमें यूज़ किया गीगाबाइट का B550 गेमिंग एक्स मदरबोर्ड, जो कि आपको आराम से आपके हैंडल कर लेगा Ryzen 7 3700X को। इसमें आपको 2 USB 3.2 के पोर्ट और 2 और USB 3.1 के आपको पोर्ट्स मिल जाएंगे। 4 रैम स्लॉट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आपको NVMe का स्लॉट भी मिल जाएगा। लगभग फुली प्रूफ आपको इसमें पोर्ट्स मिल जाएंगे। इवन आपको VGA पोर्ट भी मिल जाएगा इसमें, HDMI VGA पोर्ट। तो काफ़ी सही है ये वाला मदरबोर्ड। प्राइस के हिसाब से अपनी वन ऑफ द बेस्ट मदरबोर्ड है। अभी फ़िलहाल इसकी प्राइस चल रही है 12-13 के आसपास की, तो देख लेना ना। प्राइस ड्रॉप होती है तब आप बाय कर सकते हो, है ना, तो देख लेना। इसके बाद जो अपन बात करते हैं रैम की, रैम मैंने इसमें यूज़ किया HyperX Fury की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की 8 GB की 2 स्टिक्स, जो कि अपने प्राइस में वन ऑफ द बेस्ट रैम स्टिक्स हैं HyperX Fury का, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं स्टोरेज की। तो स्टोरेज में मैंने यहाँ पे यूज़ किया है WD की 250 GB की NVMe। इसमें आप अपने विंडोज़ इंस्टॉल कर सकते हो और आपका भाई PC बहुत ही फास्ट हो जाएगा। बूट टाइम बहुत फास्ट हो जाता है, ठीक है। आप अपनी इसमें विंडोज़ इंस्टॉल करना। इसकी भाई जो रीड स्पीड है वो है अप टू 2400 Mbps, और इसकी जो राइट स्पीड है वो है 950 MB/s। तो यार इसके बाद जो सेकेंडरी स्टोरेज की बात करूँ, तो मैं इसमें मैंने यूज़ किया WD की ही तरफ से आने वाली 1 TB की हार्ड डिस्क। ये आपकी सेकेंडरी स्टोरेज की काम आ जाएगी। आप अपने इसमें पूरे गेम वगैरह सब इसी में आप अपने इंस्टॉल कर सकते हो। इसके बाद भाई बात करें तो PSU की। PSU मैंने इसमें यूज़ किया है कूलर मास्टर का 650 वाट ब्रॉन्ज सर्टिफाइड पावर सप्लाई, जो कि बेस मतलब जो एक आपके PC में जो आपकी सबसे ज़्यादा पावर कंज्यूम करने वाला है वो आपका ग्राफिक कार्ड, जो कि आपको सफिशिएंट है। 650 वाट की पावर सप्लाई आपकी सफिशिएंट रहने वाली है। आपकी हर चीज़ के लिए आपकी 650 वाट की पावर सप्लाई बेस्ट होने वाली है। मैंने 750 वाट इसलिए यूज़ नहीं किया भाई, क्योंकि इसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, अपने बजट से थोड़ा ऊपर जाता है, इसलिए मैंने 750 वाट यूज़ ना करके 650 वाट चूज़ किया है। इसके बाद बात कर लेते हैं कैबिनेट की। तो मैंने कैबिनेट यहाँ जो मेरा फेवरेट कैबिनेट है बजट सेगमेंट में वो है MSI का मैग फोर्स 100R मिड टावर गेमिंग कैबिनेट। मैंने इसी में MSI का कैबिनेट है और ये मेरे को भाई बहुत पसंद है। एक तो बजट फ्रेंडली है भाई, 4000 के आसपास की इसमें प्राइस रहती है, और जो अपने प्राइस को जस्टिफाई करता है ना ये कैबिनेट भाई सही है। इसके जो फ्रंट में 2 ARGB फैंस है, एक रेयर में एक जो फैन है वो नॉन ARGB है। तो ऐसे टोटल आपको 3 फैंस प्री इंक्लूडेड मिल जाते हैं इस कैबिनेट में, जो कि काफ़ी सही बात है। आप एडिशनल फैंस भी लगा सकते हो अगर आप चाहो तो, बाकी सफिशिएंट है इतने आप फैंस इसमें। इसके बाद जो अपन बात कर लेते हैं पेरिफेरल्स के बारे में। पेरिफेरल्स में भाई मैंने इसमें यूज़ किया Zebroni का ज़ेप ट्रांसफॉर्मर, सभी को पता है। बजट में रहकर या आपको सबसे सही जो एक मतलब सस्ता और अच्छा गेमिंग माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो चाहिए तो यही है
भाई बहुत ही अच्छा यहाँ आपको कीबोर्ड मिल जाएगा अपने प्राइस के हिसाब से, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हो। अगर आप थोड़ा और अपने खर्च कर सकते हो पेरिफेरल्स में, तो आप थोड़ा और महंगे की तरफ जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, वो आपके टोटली आपके ऊपर डिपेंडेंट है। पेरिफेरल्स के बारे में ज़्यादा आपको कुछ नहीं बोलने वाला। इसके बाद मैं मॉनिटर की बात कर लेते हैं। मॉनिटर मैंने इसमें यूज़ किया है LG का अल्ट्रा गेयर, तो 24 इंच का 144 हर्ट्ज़ का ये गेमिंग मॉनिटर है, और जिसकी रिस्पॉन्स टाइम 1 MBS है, तो काफ़ी सही रिस्पॉन्स टाइम है। आपको 144 हर्ट्ज़ का एक मॉनिटर मिल जाता है, जो कि आपको कॉस्ट करेगा अराउंड 13-14 के आसपास का। तो यार देखो, डील और भी अच्छी मिल जाए तब ले लेना, या थोड़ा रुक जाओ तब ले लेना, जैसा भी आपको समझ में आए आप तब ले सकते हो भाई। सही है ये वाला मॉनिटर। इसके बाद भाई जो सबसे लास्ट में बात कर लेते हैं रैम ग्राफिक्स कार्ड की। ग्राफिक्स कार्ड भाई इस समय बहुत ही ज़्यादा हाई डिमांडिंग है एक तो, और बहुत महंगे बिक रहे हैं। इसमें मैं जो आप ग्राफिक कार्ड पेयर करोगे, वो मैं बता रहा हूँ कि आप 2060 RTX 2060 पेयर कर सकते हो। इवन आप अगर आपका बजट ज़्यादा हाई है तो आप आराम से 2070 की तरफ भी देख सकते हो। 2070 या 2080 और भी ज़्यादा आपको चाहिए, ये आपके ऊपर है। लेकिन मैं भाई 1660 इसलिए या सुपर इसलिए रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि एक तो आप 1 लाख का PC बना रहे हो, और फिर आप उसमें 1660 सुपर वगैरह जैसे कार्ड लगाओ, तो लगा सकते हो, वो बात नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा लगता है, लगना चाहिए। आप RTX 2060 लगाओ, सही कार्ड है, आपको बहुत ही अच्छी गेमिंग करवा के दे देगा। ठीक है गाइस, तो यार यही है था आज की इस वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करके जाना यार।